मिली और चिल्ली की कहानी। 1 मिनट। मिली और चिल्ली दो दोस्त बिल्लियां एक शहर में रहती थी। मिली कैफे में काम करती, मेहनत से पैसे कमाती और अपना कैफे खोलने का सपना देखती, पर वो कभी कभी थक जाती। चिल्ली पढ़ाई करती, स्कॉलर बनने का ख्वाब था, पर एग्जाम्स और जिंदगी की टेंशन उसे परेशान करती। एक शाम पार्क में मिली। चिल्ली रोती हुई बोली, मिली तू खुश है? मैं पढ़ाई से थक गई। मिली मुस्कुराई, मैं भी थकती हूँ, पर अपने सपने के लिए काम करती हूँ। तू भी अपनी रफ्तार से चल, जिंदगी रेस नहीं सफर है। चिल्ली को सुकून मिला। मिली कभी लाइब्रेरी जाती, चिल्ली कैफे अपने बच्चों को अच्छी चीजें दिखाने के लिए फॉलो करे। दोनों ने समझा परेशानियां सबकी है, पर सपने और दोस्ती जिंदगी को खूबसूरत बनाते हैं। दी एंड।